Assalamualaikum, मैं हूं आपका अपना एस्ट्रोलॉजर सैयद मुसव्वर अली जंजानी, इदारा आईना किस्मत एक्यू टीवी वेब चैनल की जानिब से। और हम आज गुफ्तगू करेंगे एरिस से लेके टॉरस तक फाइनेंशियली तौर के ऊपर आपके 2019 के बारे में, यानी कि माल, तिजारत, आमदन और ज़राए आमदन के हवाले से आपका 2019 कैसा रहेगा। برج حمل کی معاشیات، مالی، ذرائع آمدن 2019 میں ابتدائی سال میں زہرہ کمزور پوزیشن میں ہونے کے سبب اگرچہ خاطر خواہ مالی حسب منشا فوائد حاصل نہ ہو سکے، لیکن تاہم جیسے ہی خانہ مال کا حاکم زہرہ 27 مارچ تا 20 اپریل شرف یافتہ رہتے ہوئے این 17-18 اپریل شرفی درجات سے گزرے گا تو ذرائع آمدن میں اضافے کے لیے کی گئی تمام تر کوششیں برآورد ثابت ہوں گی اور رکے ہوئے مالی اسباب و مالی وسائل میں بھی بتدریج بہتری آنی شروع ہو جائے گی۔ اس کے علاوہ زہرہ مریخ سعد نظرات 16 تا 21 جنوری، 13 تا 16 مئی اور اس کے علاوہ 2 تا 5 دسمبر بننے سے مشترکہ مادی وسائل اور خاندان میں اضافے کی بھی انڈیکیشنز رہیں گی۔ اس کے علاوہ جز وقتی یا طویل مدتی سرمایہ کاری اگر آپ کرنا چاہ رہے ہیں تو اس کے لیے بھی اپریل اور جون کے مہینے، جبکہ جنوری، سپتمبر اور نومبر کے مہینے احتیاط طلب ہوں گے۔ اور اس کے علاوہ خصوصاً 27-28 جنوری، 11-12 سپتمبر اور 18-19 نومبر زہرہ حبود اور حزیز کے کمزور درجات پہ ہونے کی وجہ سے یہ وہ جو ہیں احتیاط والے ایام رہیں گے آپ کے لیے، کہ آپ ان ایام میں بہت زیادہ احتیاط کریں، کیئرفل رہیں اور کوئی بھی مالی لحاظ سے نیا ایگریمنٹ جو ہیں وہ نہ کریں۔ اور بہت زیادہ پرکشش مالی طور کے اوپر معاملات یا انویسمنٹ کے پروگرامز اگر آپ کو ان ایام میں ملیں تو تب آپ بالکل بھی اس جانب نگاہ نہیں کریں اور اجتناب کریں، ادروائز فائنینشلی طور کے اوپر آپ کو کی گئی سرمایہ کاری سے پرابلمز ہو سکتی ہیں۔ ادروائز وہ پازیٹیو اور اچھے ایام جو میں نے آلریڈی آپ کو پہلے سے بتائے ہیں ان میں اگر آپ اپنے معاملات جو ہیں وہ انجام دیں تو انشاءاللہ کافی حد تک بہتر رہیں گے۔ اور اسپیشلی کچھ اور ایام میں آپ کو بتانا چاہوں گا جو اسپیشلی آپ کو جن سے مخالف کے دام فریب میں اپنے مالی اخراجات جو ہیں ان کو محفوظ رکھنے کے لیے ہیں، اور وہ رہیں گے زہرہ مریخ تربیع کے جو ڈیٹس ہیں وہ، اور وہ ہوں گی 19-20-21-22-23 مارچ۔ یہ وہ ایام ہیں جن میں آپ کوشش کریں کہ کسی بھی قسم کے جن سے مخالف کے حوالے سے کوئی مالی پرابلمز جو ہیں اگر آپ کو آ رہی ہیں تو اس حوالے سے آپ بالکل بھی اوائڈ کریں، گریس کے اندر، ادروائز آپ کو جو آپ فائنینشلی طور کے اوپر پرابلمز رہ سکیں گی۔ ان ایڈوائزز کے اوپر عمل کرتے ہوئے آپ اپنے 2019 کی فائنینشلی پوزیشن جو ہے اس کو بہتر کر سکتے ہیں۔ میں برج سور کی معاشیات، مالی، ذرائع آمدن کے حوالے سے خانہ مال کا حاکم ستارہ زہرہ ابتدائی سال میں کمزور پوزیشن ہونے کے سبب تاہم مشترکہ مفادات میں جو ہے آپ کو یقیناً فائدہ دلائے، لیکن آپ کے جو دوسرے اوورال اپنے پرسنل معاملات ہیں ان میں تھوڑے سے آپ کے لیے احتیاط طلب ٹائم فریم رہے گا، لیکن آپ کے جو اچھے ڈیز اور اچھے مہینے رہیں گے 2019 کے 21 مئی سے لے کے 4 جون عروج یافتہ رہتے ہوئے، اور اس کے علاوہ 29 اگست تا 14 سپتمبر شرفی پوزیشن اور 14 تا 9 دسمبر عوض یافتہ ہونے کی وجہ سے یہ سبھی ایام جو ہیں آپ کے ذرائع آمدن میں اضافے کے لیے کی گئی جو کوششیں ہیں یہ کافی حد تک اچھی رہیں گے۔ اور اس کے علاوہ سیاسی، سماجی اور خاندانی تقریبات میں آپ کی جو شرکت ہے اس سے آپ کی عزت اور ساکھ جو ہے اس میں اضافہ ہوگا، اور اس کے علاوہ فائنینشلی طور کے اوپر آپ کی جو مشاورت و پلاننگ ہے کرنے کے لیے بہت زیادہ اچھے ٹائم رہیں گے۔ اور اسپیشلی جو سعد ایام اور سعد نظرات رہیں گی آپ کی عطارد اور زہرہ کی، وہ آپ ڈیٹ جو ہیں نوٹ ڈاؤن کر لے، وہ رہیں گی 22-23 فروری، اور اس کے علاوہ 24-25-26 جولائی، 11-15 سپتمبر اور 30-31 اکتوبر۔ اس کے علاوہ طویل المیاد یا معاشی طور کے اوپر آپ کے جو پروگرام ہیں ان کو آپ بہتر کرنا چاہ رہے ہیں تو اس کے حوالے سے یہ تمام ایام جو ہیں آپ کو کافی حد تک انشاءاللہ ہیلپ فل اور فائدہ مند رہیں گے۔ اور اسپیشلی وہ معاملات جن میں عطارد جو ہے وہ رجت میں رہے گا تو ایسے ایام میں آپ کو کسی بھی قسم کی نیک انویسٹمنٹ یا نئی انویسٹمنٹ کرتے ہوئے آپ کو بہت زیادہ کیئرفل رہنے کی ضرورت ہے۔ برج سور کے حوالے سے آپ کے جو خانہ مال کا حاکم ستارہ قمر ابتدائی سال میں قمر در عقرب نحس پوزیشن میں ہونے کی وجہ سے اس بات کا اشارہ ہے کہ 2019 میں آپ غیر ضروری اخراجات جو ہیں وہ تو بالکل نہیں کریں۔ کچھ
स्कीम्स जो हैं इन्वेस्टमेंट के हवाले से, आपकी जो सेविंग्स के हवाले से, उनमें आपको बहुत ज़्यादा जो है थोड़ा सा एहतियात की जानिब देखने की ज़रूरत है कि, और चेक एंड बैलेंस रखने की ज़रूरत है कि कौन से मामलात आपको आगे चल के फ़ायदा दे सकते हैं और कौन से ऐसी स्कीम्स हैं आपकी इन्वेस्टमेंट के हवाले से जो आपके लिए आगे चल के माशी लिहाज से प्रॉब्लमेटिक हो सकती हैं। स्पेशली अगर आप किसी भी किस्म की कोई इन्वेस्टमेंट स्कीम्स या अपनी कोई इंश्योरेंस पॉलिसी वगैरह लेना चाह रहे हैं, तो उसके लिए जिस कंपनी के साथ आप एग्रीमेंट या मुआहदा कर रहे हैं उसकी एक तो शराइत आपने बहुत अच्छी तरह पढ़नी है, और इसके अलावा उस कंपनी का जो बैकग्राउंड प्रोफाइल है उसको ज़रूर चेक जो है ज़रूर करना है। अदरवाइज़ जो है ये स्टार्ट के इब्तिदा में ही जो एक इंडिकेशन नेगेटिवली आपको दी गई है वो सिर्फ इसी वजह से दी गई है कि ताकि आप आगे जो आने वाला साल है उसमें काफ़ी हद तक मामला जो है उनको प्लानिंग की जानिब लेकर चले, क्योंकि 2019 जो है वसत रिस्क और हसूल खैर बरकत में इजाफे के लिए आपके अपने माल के हकीकी से तजारत जो है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी रहेगी। जब आप माल के हकीकी से तजारत करेंगे, और उस तजारत का सिलसिला क्या है कि आप मुख्तलिफ मदारिस, इमाम बारगाह और अपने घर के करीब जो आपकी जो है ज़ेर तमीर मसाजिद हैं, या आप कुछ ऐसी फैमिलीज़ को जानते हैं जो अहले सदात हैं, और अगर अहले सदात नहीं भी हैं तो उनको भी आप उनका हक सदक़े की सूरत में, या अगर अहले सदात हैं तो खुम्स की सूरत में आप उनको अदा करें। ये है माल के हकीकी से तजारत, और ये तजारत अगर आप करेंगे तो आपकी जो ओवरऑल प्रॉब्लम्स हैं माशी लिहाज से वो काफ़ी हद तक इंशाल्लाह पूरी होती हुई नजर आएंगी, और अल्लाह ताला का आपसे किया गया जो वादा है कि एक के बदले में आपको 10 गुना उसका इन रिटर्न इंशाल्लाह आपको ज़रूर मिलेगा। और इसके अलावा माली वसत में बेहतरी के लिए आप कोशिश करें कि अपने हाथ में मोती या दुर नजफ़ जो है ये पहने, और इसके अलावा जोहल 2019 और 2020 में शराकत शरीकार या शरीक हाथ के खाने माल में रहते हुए इन 2 सालों में 2019 और 2020 इन दोनों सालों में शराकती मामला या फिर शरीक हाथ के साथ मिल के कोई नया काम या इन्वेस्टमेंट के हवाले से मामला जो है इस तरह के मामला में हिस्सा लेने से आपको मुमकिन तौर के ऊपर चीज़ें जो हैं वो काफ़ी हद तक इंशाल्लाह इन्हीं 2 सालों में अच्छी देखने को मिलेंगी। तो जिसकी वजह से अगर आप चाहते हैं कि आप अपने पार्टनरशिप में इन्वेस्टमेंट्स करना चाह रहे हैं तो उस हवाले से ये साल आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा, और हमारी नेक तमन्नाएं आपके साथ। खाने माल का हाकिम शम्स 21 मार्च था 20 अप्रैल शर्फ, जबकि 21 जून था 23 जुलाई आज, और इसके अलावा 23 जुलाई था 23 अगस्त तरफा, और स्पेशली 22 नवंबर था 22 दिसंबर फरा, हालत फरा में रहते हुए ये तमाम वो अच्छे अयाम हैं जो आपके ज़राए आमदन में इजाफे के लिए ये तमाम नेक अयाम हैं। और इसके अलावा इस दौरान की गई प्लानिंग जो है ऑलरेडी पहले से जो काम चल रहे हैं उनमें, और जो आप नई प्लानिंग्स करना चाह रहे हैं, दोनों सूरतों में आपको काफ़ी हद तक इंशाल्लाह अच्छे जो हैं ज़राए आमदन मुहैया हो सकेंगे। और इसके अलावा मुश्तरका मुफादात और मातहत काम करने वालों की जो काबिश है वो भी आपकी ज़राए आमदन में इजाफे का बाइस बन सकती है। और इसके अलावा शम्स मुश्तरी साद नजरात जो है 21, 22, 23 जनवरी 7, 8, 9 फरवरी 6, 7, 8, 9 अगस्त और 28, 29, 30 सितंबर, इसके अलावा 12, 13, 14, 15 अक्टूबर और 23, 24, 25 नवंबर 7 तवारीख जो है नए वसाइल मिलने, और इसके अलावा आपके ज़राए आमदन के लिए की गई कोशिशें जो हैं ये 12 बार इंशाल्लाह साबित होंगी। और इस साल की जो नहस अयाम हैं इनको आप नोट डाउन कर लें, इसमें आप सदकात दे सकते हैं, और वो हैं 13, 14, 15 मार्च, इसके अलावा 15, 16 अप्रैल, 9 से लेकर 14 जून और इसके अलावा 21 से लेकर 24 जून, इसके अलावा 2 से 9 सितंबर तक। ये वो नेगेटिव डेज़ हैं जिनमें आप कोशिश करें कि किसी भी किस्म की जल्दबाजी नहीं करें और बगैर सोचे समझे डिसीजंस जो हैं वो नहीं लें। अपने तजर्बाकार और मुखलिस दोस्त जो आपके बुजुर्ग दोस्त हैं और आपके वालदेन हैं उनके साथ आप मामला जो हैं उनको डिस्कस और शेयर करें तो काफी हद तक इंशाल्लाह आप प्रॉब्लम से बच सकेंगे। खाने माल का हाकिम सितारा तारा तो इब्तदाई साल से ही 7 घर के 7 सितारे सादे अकबर सितारा मुश्तरी के साथ होगा, जिसकी वजह से 2019 इस लिहाज से बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है आपके लिए कि आपकी ज़राए आमदन में जो वसाइल हैं, जो ज़राए आमदन को बढ़ाने के वसाइल हैं, वो आपको रोज़मर्रा ज़ाती या फैमिली अखराजात के लिए जो आप प्लानिंग्स मुरतब कर रहे हैं वो तमाम मामला जो है आपके लिए काफ़ी हद तक इंशाल्लाह अच्छी रहेंगे। और इसके अलावा आपको खातिर ख्वाह कामयाबी इंशाल्लाह मिलती हुई नजर आएगी। 2019 आपका सबसे अहम साद वक्त जो है वो 21 मई से 4 जून और 29 अगस्त से 14 सितंबर रहेगा। इसके अलावा अतारत मुश्तरी की जो 7 नजरात आपकी रहेंगी 3, 4 फरवरी 3, 4 मई, इसके अलावा 21, 22, 23, 24, 25 अगस्त बनेंगी, जिसकी वजह से इन तमाम साद अयाम में आप भरपूर फवायद जो हैं वो हासिल कर सकते हैं। जबकि अतारत मुश्तरी की जो नेगेटिविटी
और नेगेटिव नज़रात हैं, इन चीज़ के लिए आप ये जो मैं आपको डेज बताने जा रहा हूँ इनको आप नोट डाउन कर लें और इनमें आपने सदकात जो है वो ज़रूर देने हैं, और वो है 22-23 फरवरी, इसके अलावा 15-16-17 मार्च, 11-12-13 अप्रैल, 23 मई, 8 जून, 5-6-7 सितंबर। ये वो डेज़ हैं जिनमें आप कोशिश करें कि किसी भी किस्म की लेन देन दूसरों के साथ माली लिहाज से वो बिल्कुल नहीं करें, और अगर आप कर रहे हैं तो लिखत पढ़त ज़रूर करें, किसी को कर्ज बिल्कुल नहीं दें, अदरवाइज़ कर्ज़ की वापसी जो है वो आपको मुमकिन तौर के ऊपर नहीं हो सकेंगी। और इसके अलावा कोशिश करें कि आप इन नेगेटिव डेज़ में किसी भी किस्म का ग्रीन कलर का सदका, स्पेशली कोई मिठाई या कोई अगर कैंडी स्टॉफिस लेके अगर आप चूंटियों को, हशरातो लर्ड्स को या किसी गुरबा में तकसीम करें तो ये बेहतरीन सदका है आपकी फाइनेंशियली तौर के ऊपर प्रॉब्लम्स जो हैं उनको महफूज रखने के लिए। माली और ख़ानदानी वसत का सितारा जोहरा इमसाल 2019 में नहायत रियल रफ्तारी से चलते हुए, और स्पेशली इस साल उसको रिजत भी बिल्कुल नहीं हो, जिसकी वजह से तमाम तर 12 मनकतुल बरूज, और स्पेशली ना सिर्फ 12 मनकतुल बरूज बल्कि इजाफी बरूज में इसका सफ़र जो है वो रहते हुए नज़र आएगा, जिसकी वजह से ये साल आपके लिए एक तोहफे से कम नहीं होगा, क्योंकि इस साल आपको ज़राए आमदन बढ़ाने के लिए जितनी मेहनत करेंगे आपको इससे दुगना इंशाल्लाह चौगना जो है सिला इंशाल्लाह मिलता हुआ नज़र आएगा। और वो अफराद जो पहले अदम तावन पेश करते आते थे अब जो है काफ़ी हद तक अपने मामला को बेहतर देखते हुए इंशाल्लाह काफ़ी हद तक रूहानी तौर के ऊपर उनको खुशी मिलती हुई नज़र आएगी। और स्पेशली इसके अलावा खसूसन सितारा जोहरा जो है 27 मार्च से लेके 20 अप्रैल जब शर्फी पोजीशन में रहेगा, और इसके अलावा 15 मई से लेके 8 जून अरूज, और इसके अलावा 9 जून से लेके 3 जुलाई तक औज याफ्ता, और इसके अलावा 14 सितंबर से लेके 8 अक्टूबर तक दोबारा अरूज याफ्ता रहेगा। तो मजमूई तौर के ऊपर ये साल के वो सभी अयाम आपके लिए काफ़ी हद तक इंशाल्लाह पॉजिटिव और मुस्बत रहेंगे और आपके लिए नेक सम्राट के हामिल रहेंगे, स्पेशली आपकी फाइनेंशियली पोजीशन के हवाले से। और इसके अलावा आमदन में इजाफे के साथ साथ आपके जो अखराजात हैं उनको भी आप कम करने की तरफ अगर कोई प्लानिंग्स करना चाह रहे हैं तो उसमें भी आपके लिए काफ़ी हद तक इंशाल्लाह नेक सम्राट रहेंगे। ताहम जो आपने एहतियात का ज़माना जो है 2019 में गुजारना है वो आपका है स्पेशली 20 अप्रैल से लेकर 15 मई तक, और इसके अलावा 8 अक्टूबर से लेकर 2 नवंबर तक जब सितारा जोहरा कमज़ोर पोजीशन में रहेगा, और इसके अलावा 21 अगस्त से लेकर 14 सितंबर तक। ये वो नेगेटिव या कमज़ोर पोजीशन के प्लानेटरी डेज़ हैं जिनमें आप कोशिश करें कि कोई भी ठोस सरमायाकारी करते हुए बहुत ज़्यादा एहतियात और चेक एंड बैलेंस करें, और अगर कोशिश करें इसको डिले कर दें, इन अयाम में ना करें, तो ये आपके हक में काफ़ी हद तक इंशाल्लाह मुस्बत और बेहतर रहेगा। इसके अलावा खसूसन जो आपकी जो प्लानेटरी अच्छी पोजीशन बनने जा रही है इस साल, जो मैंने आपको 7 अयाम बताए थे आपके ताले के प्लानेट के, इसके अलावा अतारत और जोरा की जो 7 नजरात हैं ये रहेंगी 22-23-24-25-26-27-28 फरवरी, और इसके अलावा 25 जुलाई, और फिर 11-12-13-14-15 सितंबर, इसके अलावा 30-31 अक्टूबर। ये वो अच्छे अयाम होंगे कि इनमें अगर आपकी की गई कोई भी किस्म की प्लान, कोई भी इन्वेस्टमेंट है, कोई नए मौके आप अंजाम देना चाह रहे हैं तो ये आपके लिए काफ़ी हद तक इंशाल्लाह खुशबख्त रहेगा। खाने माल का हाकिम मरीख 2 जुलाई ता 17 अगस्त औज याफ्ता, इसके अलावा 18 नवंबर ता इख्तिताम साल अरूज याफ्ता रहे, तो ये वो 7 अयाम के जिन में ज़राए आमदन को बढ़ाने के मुतद्दित मौके मिले, और इसके अलावा पहले से दरपेश जो मुश्किलात हैं वो आप काफ़ी हद तक इंशाल्लाह बएहसन तरीके से सुलझा सकें और उन प्रॉब्लम्स को इंशाल्लाह ख़त्म कर सकें। इसके अलावा जोहरा मरीख जो 7 नजरात बनने जा रही हैं 16-17-18-19-20-21 जनवरी, इसके अलावा 13-14-15-16 फरवरी, और 23-24-25-26 अगस्त, और 2-3-4 दिसंबर। ये नेक और अच्छे अयाम आपकी ज़िंदगी में शामिल होंगे जिसकी वजह से 2019 जो है आपके लिए काफ़ी हद तक माली लिहाज से प्लानिंग अगर आप इन अयाम में कर रहे हैं या कोई भी इन्वेस्टमेंट आप इन अयाम में कर रहे हैं, कोई नया कारोबार कर रहे हैं, कोई नई लेन देन करना चाह रहे हैं, तो ये आपके लिए काफ़ी हद तक इंशाल्लाह अच्छे और मुस्बत रहेंगे। और स्पेशली जो नेगेटिव डेज़ हैं स्पेशली सितारा इस साल के जोहरा और मरीख के जो नहस अयाम हैं उनके लिए आपने बहुत ज़्यादा एहतियात करनी है और उनको हम नोट डाउन कर लें, और वो है 19-20-21-22-23 मार्च। ये वो मार्च के महीने के अयाम हैं जिनमें आप कोशिश करें कि किसी भी किस्म की लेन देन जो है उसको अवॉइड करें और सदका जो है वो आप ज़रूर दें, और मुखालफिन के शर से महफूज रहने के लिए आप सदका खैरात जो है वाफिर मकदार में देना शुरू करें।
आपके खाने माल का हाकिम सितारा सादे अकबर सितारा मुश्तरी 12 साल के बाद 2 सितंबर तक अपने घर में अरूज याफ्ता रहते हुए 2, 6, 8, 12 घरों के मंसूबात को उभारेगा, जिसकी वजह से गोया कारोबारी वसाइल ताल्लुकात आपके दूसरों के साथ रिलेशंस और ऑलरेडी पहले से जो जारीशुदा काम कैरियर कारोबार के हवाले से मामलात हैं उनमें मजीद वसअत आती हुई नजर आएगी। या फिर आप किसी भी नए काम की इब्तिदा करना चाह रहे हैं तो ये आपके लिए काफ़ी हद तक इंशाल्लाह नेक और अच्छे रहेगा। और इसके अलावा ज़राए आमदन में इजाफा गैर मतवक तौर के ऊपर आपका बढ़ता हुआ नज़र आता है। इसके अलावा कोई भी आप मुफीद सरमायाकारी या ठोस सरमायाकारी करना चाह रहे हैं तो उसके हवाले से आपके लिए 2019 का साल काफ़ी हद तक इंशाल्लाह नेक और अच्छा रहेगा। स्पेशली मरीख मुश्तरी की जो 7 नजरात हैं इनके आप अयाम को नोट डाउन कर लें। स्पेशली इन डेज़ में अगर आप अपना कोई भी काम शुरू करेंगे तो ये आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा। और वो है 23, 24, 25, 26, 27 जनवरी। इसके अलावा 24, 25, 26, 27 जुलाई और 10, 11, 12, 13, 14 नवंबर। ये वो नेक डेज़ हैं और नेक और अच्छे अयाम हैं जिनमें आप कोई भी इन्वेस्टमेंट करना चाहें तो आपके लिए काफ़ी हद तक पॉजिटिव और अच्छा रहेगा। इसके अलावा जो एहतियात तलब डेज़ हैं वो भी आप नोट डाउन कर लें, वो 7 मई और इसके अलावा 10, 11, 12, 13, 14 सितंबर। ये वो 2 महीने के नेगेटिव डेज हैं जिनमें आप एहतियात करें, सदका दें और किसी भी नए काम से अवॉइड करें। खुशकिस्मती से खाने माल का हाकिम सितारा जोहल गुज़िश्ता साल से यहाँ चला रहा है, जिसकी वजह से 27 साल के बाद आपके खाने माल में और 2019 सारा साल यहाँ रहने की वजह से ज़राए आमदन और माशी अमूर की इंजामदही की सलाहियतों को उजागर करेगा। ताहम एक और अहम सितारा केतु भी इत्तफाक से इस घर में 27 जनवरी को आकर सारा साल यहाँ रहेगा, जिसकी वजह से जोहल और केतु का किरान खाना माल में 19 अप्रैल, 2 जून और उसके अलावा फिर 4 से लेकर 17 जुलाई और 16 सितंबर से लेकर 7 अक्टूबर तक जारी रहेगा, जिसकी वजह से ये आपके ऐसे मामला या ऐसे अमूर या इस तरह के नागहानी तौर के ऊपर आपके जो कैफियत हैं उनके लिए प्रॉब्लमेटिक साबित हो सकता है। स्पेशली कोई आप किसी को उधार देना चाह रहे हैं, किसी के साथ मिलकर इन्वेस्टमेंट करना चाह रहे हैं, या आपने अपना रुपया पैसा घर में ऐसी जगह के ऊपर रखा हुआ है जहाँ से ईजीली एक्सेस है दूसरों को, तो इस सूरत में आप बहुत ज़्यादा एहतियात करें क्योंकि रुपये पैसे की ख़राबी की इंडिकेशन है। स्पेशली इन डेज़ में आप कोई चोरी चकारी या माली लिहाज से कोई सदमात या नुकसान जो हैं उससे गुजर सकते हैं, जिसकी वजह से कोशिश करें कि इन डेज़ में एक तो बहुत ज़्यादा आपने केयरफुल रहना है, उसके अलावा सदका जो है वो आपने अपना ज़रूर देना शुरू करना है। और इसके अलावा कोशिश करें कि 2019 में अगर आप चाहते हैं कि आपका माली लिहाज से तहफ़ जो है वो रहे और अव्वलीन आपकी तरजीह जो है 2019 में आपका माली तहफ़ ही होना चाहिए, तो इसके हवाले से आपको सदका खैरात जो है वो ज़रूर देनी शुरू करनी चाहिए। और ना सिर्फ सदका खैरात देना शुरू करना चाहिए बल्कि कोशिश करें कि बिला नागा 313 मरतबा कोई सा दुरूद शरीफ जो है वो पढ़ें और हर तस्बीह में रुक कर अपने माली वसाइल प्रॉब्लम्स और मसले मसाइल के लिए आप दुआ जो है वो अपनी ज़रूर करें। ताले और हाकिम का मुश्तरका हाकिम सितारा जोहल 22 मार्च था 2020 और फिर रिजत इस्तकामत के सबब 17 दिसंबर था 2020 को 27 साल के बाद खाने माल में 2.5 साल के लिए आ जाएगा, जिसकी वजह से इन दोनों ये खाने माल में 12वें आपके ताले में मुकीम रहते हुए आपको कई गैर महफूज माशी प्रोग्रामों की तरफ उभारेगा। इस वाले से आपको बहुत ज़्यादा केयरफुल रहना चाहिए। कोई भी इन्वेस्टमेंट करना चाह रहे हैं, कोई भी नया काम शुरू करना चाह रहे हैं तो उसका आपने माजी जो है वो ज़रूर खंगालना है कि आया वो स्कीम पोंजी स्कीम जो नहीं वो ठीक है, वो सही है, उसमें किसी भी किस्म की अगर आपको कानूनी तौर के ऊपर कोई कबाहत नज़र आती है तो उससे आप टोटली तौर के ऊपर किनारा कशी इख्तियार करें। और इसके लिए खसूसन जो टाइम फ्रेम आपका है वो 30 अप्रैल से लेकर 19 सितंबर तक रहेगा, जब सितारा जोहल जो है वो रिजत में रहेगा, तो ये अरसा सख्त माशी बेचैनी का अरसा है। इसमें आपको इजाफी तौर के ऊपर प्लान करने की ज़रूरत है, बहुत ज़्यादा केयरफुल रखने की ज़रूरत है और इसके अलावा तकमीन बाजी या किसी गलत जगह जो सरमायाकारी है उससे अवॉइड करें, अदरवाइज आपको नागहानी तौर के ऊपर नुकसान अजीम जो है वो हो सकता है। इसके हवाले से अपने जो तजर्बाशुदा अफराद हैं या आपके जो बुज़ुर्ग दोस्त हैं आपके वालदैन हैं उनसे मशवरा किए बगैर आपने किसी भी किस्म की तरह की किसी स्कीम में इन्वेस्टमेंट नहीं करना। और इसके अलावा कोशिश करें कि अगर आप कुछ
काम करना चाह रहे हैं, कुछ अच्छा करना चाह रहे हैं, तो 2019 में जोहरा जोहल की जो अच्छी और सात नजरात हैं उनको आप नोट डाउन कर लें और इन अयाम में आप वो काम शुरू करें तो आपको काफ़ी हद तक इंशाल्लाह फवायद मिलेंगे। और वो डेट है 17, 18, 19 फरवरी, इसके अलावा 11, 12, 13 अप्रैल, 31 मई, 1 जून, इसके अलावा 1, 2 सितंबर और 19, 20, 21 अक्टूबर, ये वो डेज हैं जिनमें आप कोई भी काम करेंगे तो इंशाल्लाह 2019 में आपको आपकी जो माली तौर के ऊपर आपकी जो ख्वाहिशात हैं जिनको आप पूरा करना चाह रहे हैं, आपके जो प्रॉब्लम्स हैं उनको आप हैंडल करना चाह रहे हैं, तो ये नेक अयाम हैं जिनमें आप कोई भी काम शुरू करें तो आपके लिए अच्छा रहेगा। दूसरे 11वें का मुश्तरका तौर के ऊपर हाकिम सादे अकबर सितारा मुश्तरी 4 दिसंबर तक 12 साल के बाद 11वें अरूज याफ्ता रहते हुए अगरचे नेक माली वसाइल जो हैं आपको अता करेगा। इसके अलावा वो दलवी बहन भाई या वो अफराद जो कोई भी अपनी माली वसत या कुशादगी के ख्वाहा हैं उसके लिए वो चाहिए कि अपने हाथ में 2019 में जर्द अकीक या जर्द पुखराज जो है वो लेके ज़रूर पहने। इसके अलावा इसमें आज़म या वहाबो, अल्लाह ताला का इसमें मुबारक या वहाबो 1100 मरतबा बिला नागा किसी भी टाइम आप अव्वल आखिर 11 दफ़ा किसी भी दुरूशिफ के साथ अगर पढ़ना अपना मामूल बना ले तो आपकी माली तौर के ऊपर जो प्लानिंग्स और माली तौर के ऊपर आपके जो वसाइल और स्पेशली आपकी जो प्रॉब्लम्स और आपके ऑलरेडी पैदाशुदा जो प्रॉब्लम्स हैं वो काफ़ी हद तक इंशाल्लाह बेहतर होते हुए नजर आएंगे। और इसके अलावा आपने सिर्फ और सिर्फ वो नेगेटिव डेज़ जो है उनको नोट कर लें ताकि इनमें किसी भी किस्म की आप कोई नई इन्वेस्टमेंट जब प्लानिंग करते हुए जो है बहुत ज़्यादा केयरफुल रहें। और वो जो नेगेटिव डेज़ हैं वो आपके रहेंगे 10 अप्रैल से लेकर 11 अगस्त तक, जब सितारा मुश्तरी जो है वो रिजत की कैफियत में रहेगा। ये वो डेज़ हैं जब आप बहुत ज़्यादा केयरफुल रहें, अदरवाइज इन डेज़ में आप बहुत आसानी से बेवकूफ़ बन सकते हैं किसी भी दूसरे फर्द के ज़रिए और माली तौर के ऊपर नुकसान उठा सकते हैं। अगर इन नेगेटिव डेज़ में आप एहतियात करेंगे और जो इसमें मुबारक मैंने आपको बताया है वो आप पढ़ना शुरू करेंगे तो आपकी ओवरऑल चीजें जो हैं काफी हद तक इंशाल्लाह इस साल में बेहतर रहेंगी। खाने मालिका हाकिम सितारा मरीख खुशबख्ती से 14 फरवरी तक अपने ही घर अरूज याफ्ता, इधर आपका हाकिम सितारा मुश्तरी भी अरूज याफ्ता रहते हुए 23, 24, 25, 26, 27 जनवरी से नहायत साद नजरात का हामिल होगा, जिसकी वजह से मजमू तौर से 14 फरवरी खसूसन मंदरजा वाला अयाम जो है ज़राए आमदन में इजाफे के लिए और स्पेशली आपकी कोई भी की गई जो कारोबारी सरमायाकारी है उसके लिए बहुत ज़्यादा नफा बख्श मौके जो हैं इंशाल्लाह आपको हासिल रहेंगे। यूँ तो सारा साल ही वक्फा वक्फा से साद मौके जो हैं मिलेंगे स्पेशली, लेकिन इसके अलावा जो साद अयाम आपको मैं बताने जा रहा हूँ इनको आप नोट डाउन कर लें, ये आपके लिए बहुत ज़्यादा फेवरेबल रहेंगे। अगर आप कोई भी स्पेसिफिकली इन्वेस्टमेंट करना चाह रहे हैं, कोई नया काम शुरू करना चाह रहे हैं, कोई किसी के साथ मिल के आपको पार्टनरशिप करना चाह रहे हैं तो इसके लिए आप ये डेट्स जो हैं इनको नोट कर लें। और वो रहेंगी 24, 25, 26, 27 जुलाई और इसके अलावा 11, 12, 13, 14, 15 सितंबर, ये वो डेज हैं जिनमें आप कोई भी लेन देन करना चाह रहे हैं या कोई भी मामला अंजाम देना चाह रहे हैं, इनमें आपने अगर अंजाम देना है तो बहुत ज़्यादा एक तो केयरफुल रहना है और अगर इनमें अंजाम देना है तो एक तो एग्रीमेंट लिखत पढ़त सदका ये ज़रूर देना है और इसमें किए गए मामला जो हैं उनमें आगे चल के माइट बी प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। लेकिन अगर इन डेज से हट के आप तमाम पूरे साल में किसी भी दिन कोई काम अपना अंजाम देना चाहें तो वो आपके लिए काफ़ी हद तक इंशाल्लाह अच्छा नेक और खुशगवार रहेगा। ये था हमारा प्रोग्राम, उम्मीद है कि आपने अपने कोई भी जॉडिक साइन हो उसको अपने फाइनेंशियली तौर के ऊपर चीज़ों को बेहतर तौर के ऊपर मैनेज करने के हवाले से 2019 में इंशाल्लाह हमारे इस प्रोग्राम से गाइडलाइन लेते रहेंगे और ना सिर्फ गाइडलाइन लेते रहेंगे बल्कि हमारे जो आपको एडवाइजेस हमने आपको दी हैं उसको आप प्रैक्टिकली तौर के ऊपर अपनी लाइफ में अप्लाई करते हुए अपनी फाइनेंशियली तौर के ऊपर जो प्रॉब्लम्स हैं उनको बेहतर कर सकेंगे। तो इदारा आईना किस्मत AQ चैनल की टीम की जानिब से मुझे इजाज़त दीजिए, अपने दोस्त अपने एस्ट्रोलॉजर सैयद मुसव्वर अली जंजानी को इंशाल्लाह बहुत जल्द आपकी खिदमत में एक नई प्रोग्राम और नई वीडियो के साथ हाजिर होंगे। टिल देन अल्लाह हाफिज़।